तीन दोस्त दारू पीने के बाद ऑटो में बैठ जाते हैं। ऑटो वाले ने देखा कि तीनों पीकर आए हैं, इसलिए वो बस इंजन चालू करके बंद करता है और कहता है हम पहुंच गए। पहला दोस्त उसे पैसे देता है, दूसरा उसे थैंक्स कहता है और तीसरे ने उसे जोरदार तमाचा झाड़ दिया। ऑटो वाले को लगा कि उसने जो किया वो इसे पता चल गया। ऑटो वाला, क्यों मारा तीसरा? अब से ऑटो जरा धीरे चलाना।